तो ऐसा लग रहा है सालों से ये जमी हुई है, वो खुल रही है? सही। नोज से करोगे, जब नीचे ब्रीथ आउट करोगे। हर तरफ से इंजर बंजर हिल रहे हैं। So it was an amazing experience. Actually काफ़ी टाइम से मैं जिमिंग कर रहा था एंड मैंने कभी इस चीज़ के बारे में कभी सोचा नहीं था कि कुछ भी हो सकता है जॉइंट्स के अंदर। एंड ऐसा एक्सपीरियंस बेसिकली पूरी बॉडी में ऐसा रिलीफ मिलेगा कि पता लगे हाँ आगे हम कुछ भी कर सकते हैं। एंड देन देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि हाँ हो सकता है हमने नेगलेक्ट करा अपनी बॉडी को। सो वो चीज़ें एक्सपीरियंस करी आज कि उनको भी खोलना चाहिए। थैंक यू सर। जनरली क्या होता है कि जिम के बाद में जॉइंट स्टिफनेस बन जाती है।